आराम से आराम से लावे आराम से। पुत्र अबे सालू ये चाइनीज क्या कर दिया, अब तो मालिक हमें छोड़ेगा नहीं। तोड़ अबे दिया। फुल्लू तेरे साथ काम करने में मुझे शाबाश, बहुत मजा आता हेल्प है। कर अरे मालिक मैं साला कारीगर ही देख। इतना अच्छा हूँ। अबे साली ये क्या कर रहा है, तुझे यहाँ से ईंट लाने के लिए किसने बोला, सारा काम खराब कर दिया। हाँ और पीछे और पीछे और आन दे पीछे आन दे और आन दे रुक, आन दे आन दे साले आन पूरी दे दीवार गिरा दी तूने, एक काम ढंग से नहीं होता। साले देखो इस बार पागल कोई गलती नहीं होनी चाहिए। अबे ये हरामखोर ले, पकड़ो वही पकड़ो दिमाग तो पकड़ो। लाए। अब चल तो पानी पक्का में। मालिक नौकरी से निकाल देगा। काम हो गया बेटा, नीचे आ जा। ये ले हाथ, ये ले हाथ, ये ले हाथ। अरे हरामखोर मेरी उंगलियों का तो भरता बन गया। चल चलो ना पापा पापा, खा। तुम तो फालतू में टेंशन ले रहे हो। फालतू में से लेता है यार, चल।